इस पे क्या करना, सीधा हिट दे करके इस कनेक्टर को क्या करना है, जला के निकाल देना। कोई आपको, ये देखिए इसका जो तार जो है निकल चुका है, कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दीजिए आप। ठीक है, हमें क्या करना है, इस कनेक्टर को पूरा जला देना है। इसको कोई ऐसे जगह में रखना है जो दिक्कत ना करे। चिमटी लीजिए, ऐसे ऐसे पकड़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, तार दोबारा जुड़ जाएगा। ऐसे ऐसे पकड़िए आप, इस तरह से, ठीक, ऐसे पकड़ लीजिए आप थोड़ा सा। हाथ आपका हिलना नहीं चाहिए, बाकी मैं उसको निकाल लूँगा। समझ में आ गया आपको? ठीक है।